वेलकम टू किड्स लर्निंग फन। आज हम लेटर सी और लेटर डी का साउंड देखेंगे और वो भी एक कलरफुल स्टोरी के साथ में। लेटर सी का स्टोरी स्टार्ट करते हैं। कक्का, कैची एंड किम। ये क्या है? कैटरपिलर। कक्का कैटरपिलर। कैची एंड किम आर ट्विन सिस्टर्स। कैची एंड किम दोनों ट्विन सिस्टर्स हैं। कक्का कैची, कक्का क्लिक्स पिक्चर्स ऑफ बटरफ्लाइज। कैची बटरफ्लाइज की पिक्चर्स क्लिक करती है। किम फ्लाइज अ काइट विद हर किचन। जो किम होती है ना दूसरी सिस्टर, वो काइट उड़ाती है किसके साथ में? अपनी किचन के साथ में, छोटी छोटी बिल्लियों के साथ में। कैची एंड किम फीड देयर पेट डक्स। कैची और किम दोनों मिलकर जो छोटे छोटे उनके पेट डक्स है ना, उनको खाना खिलाती है। दे क्लिक पिक्चर्स। कक्का क्लिक इन द बैकयार्ड। वो पिक्चर क्लिक करते हैं अपने पीछे के पोर्शन में विद देयर कैमरा। उनके कैमरा के साथ में। कक्का कैमरा। तो जैसे ही पिक्चर क्लिक करते हैं तो कैसी आवाज आती है? क क क। तो सी का क्या साउंड हुआ? क क। तो हमने इस स्टोरी में कितने वर्ड लिए सीखे? कक्का कैची, फर्स्ट इज कैटरपिलर, देन कैटर कैची, देन कक्का क्लिक्स, देन कक्का कैची हो गया, द कक्का कैमरा। ओके, ये हमारी सी की स्टोरी हो गई। अब हम लेते हैं डी का स्टोरी। Dada Danny's dream and Dada Dolphin. Dada Dolphin. Story is Dada Danny is a Dada drummer. जो डैनी है वो ड्रमर है। ड्रमर कौन होता है? जो ड्रम बजाता है। He likes to play drums. उसको ड्रम बजाना बहुत पसंद है। Dada drums. He sleeps with his pet dog Dilo. वो अपने पेट डॉग के साथ में सोता है और उस डॉग का क्या नाम होता है? डिलो। डाडा डैनी, डाडा ड्रीम्स ऑफ अ डाडा ड्रीमलैंड। जो डैनी है ना, वो सोते सोते सपना देखता है किसका? अपना ड्रीमलैंड का। डाडा डैनी ड्रीम्स ऑफ डग्स, डाडा डियर एंड डाडा ड्रम्स इन हिज ड्रीम। वो अपने ड्रीम में क्या देखता है डैनी? डग, डाडा डियर एंड ड्रम उसके ड्रीम में आते हैं। डाडा जीलो कौन था? डॉगी। डाडा डग एंड डाडा डियर डांस टू द ड्रम इन हिज ड्रीम। उसके ड्रीम में क्या होता है? जो डीलो, डग एंड डियर डांस करते हैं उसके ड्रम के ऊपर। What is it in his dream? उसके ड्रीम में क्या होता है? It is a dolphin. डाडा डॉल्फिन। एक डॉल्फिन है, उसके ड्रीम में एक डॉल्फिन आती है। डॉल्फिन्स डांस एज डैनी प्ले हिज ड्रीम। डॉल्फिन भी डांस करती है उसके ड्रम के ऊपर, ऐसा वो सपना देखता है। तो जैसे ही ड्रम बजाते हैं तो ड ड ड ड का साउंड आता है। तो टी का क्या साउंड हुआ? ड ड ड। इसमें हमने डी के कितने वर्ड्स देखे? डाडा डॉल्फिन, डाडा डैनी, डाडा ड्रमर, डाडा ड्रम्स, डाडा डॉग एंड डाडा डिलो। डाडा ड्रीम, डाडा ड्रीमलैंड, डाडा डग, डाडा डियर, डाडा ड्रम्स। डिलो, डाडा डग्स, डाडा डियर and drum in his Dada dream. और Dada dolphin and sound is D का da da da. ओके, ये D का स्टोरी हमारा कंप्लीट हुआ। ये आपको क्या करना है? घर पर इसकी प्रैक्टिस करनी है पिक्चर्स के साथ में। ओके, और मेरा अगर चैनल पसंद आया हो तो उसको प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी और वीडियो को फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए आपको
जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना होगा, तो प्लीज़ उसको भी प्रेस करें। ओके, बाय बाय।